हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? अच्छे होंगे। आपके अपने चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज सुबह से ही बारिश हो रही है। मौसम बड़ा सुहावना है। अभी पेड़ों पर आम लगे हुए हैं। ज़्यादातर आम ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन हमारे बाग में अभी भी आम लगे हुए हैं। माही स्कूल जा रही है बारिश में। धीरे धीरे बारिश हो रही है। अभी इनकी गाड़ी नहीं आई है।